मिस्टर राजवीर जी, आप जल्दी 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपका गर्लफ्रेंड बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं राजवीर जी। जहाँ पे होंगे आप समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपको गर्लफ्रेंड बहुत दिन से आपको कॉल कर रहे हैं। आप प्लीज़ जाकर बात कर लीजिए, नहीं तो बहुत देर हो जाएगा, आपका कॉल कट जाएगा। जहाँ पे हैं आप राजवीर जी, आप जल्दी गर्लफ्रेंड से बात करिए, बहुत देर हो गया। प्लीज़ 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपको गर्लफ्रेंड बहुत दिल से आपको कॉल कर रहे हैं।